पागल वायरस दुनिया का कर दिया चक्का जाम। वायरस तुझको वायरल होने को किसने कहा था, तेरे घर में बाल बच्चे नहीं है क्या? बैठे बैठे क्या करे, करना है कुछ काम। घड़ी का कांटा स्लो है, इतना व्हाट इज दिस मैन। दोस्तों के बिना कुछ भी अच्छा नहीं लगता है, घर में बैठे बैठे मगज सटकता है। कितने अच्छे दिन थे जब हम बस ट्रेन ऑटो से चलते थे, आज खिड़की से झांकू तो सैनिटाइजर हाथों पे। ये वायरस का बच्चा तो किसी का ना करे केयर, कोई तो एंटीडोट या वैक्सीन का करो जुगाड़। बैठे बैठे क्या करे, करना है कुछ काम। वायरस का चाचा काका ना लगा दे जुकाम। बैठे बैठे क्या करे, करना है कुछ काम। करोना तेरी कह के लेंगे, व्हाट डू यू वांट। बोरियत और डर का मिक्सचर ऐसा छाया है, डोरबेल भी बजे तो लगे तू ही आया है। क्यों रे बाबा तूने इंसानों पे किया अटैक, हमने तेरा क्या बिगाड़ा, पीछे ही पड़ गया भाग। पहले ही कह दूं चाइना का मल ज्यादा दिन नहीं चलता, तेरे पप्पा ने बचपन में तुझे मारा नहीं होगा पक्का। बैठे बैठे क्या करे, करना है कुछ काम। चलो शुरू करे अंताक्षरी लगा के अलार्म। बैठे बैठे क्या करे, करना है कुछ काम। वायरस खत्म हो जाए तो करेंगे पार्टी तारारम पम। देखो जो भी है, ये तो तजुर्बे से कह रही हूँ कि बुरे दिनों का भी टाइम लिमिट होता है, ठीक है? तो ज़्यादा आप लोग डरिए मत, प्लीज़ आप प्रिकॉशन लीजिए, अपने अपने घर पे ही रहिए और एंटरटेनमेंट के लिए फंजों के गाने सुन लीजिए या कोई मूवी देख लीजिए या फ़ोन पे तो बात कर लीजिए किसी से भी। लेकिन चिंता हो रही है मुझे आप सब लोगों की, ठीक है? प्लीज़ आप लोग ध्यान रखिए, फंजों की तरफ से आप सबको शुभकामनाएं। जल्दी जल्दी गुड न्यूज़ दो कि एकदम मस्त सब कुछ, पूरी दुनिया ठीक हो गई है। मैं तो एकदम कोने में दुबक के बैठी हुई हूँ, निकल भी नहीं रही हूँ, खाना भी नहीं खा रही हूँ। नहीं खाना खा रही हूँ, मतलब एकदम थोड़ा थोड़ा कम खा रही हूँ। एक्सरसाइज कर लीजिए आप लोग भी घर पे बैठे बैठे, नहीं तो मोटे हो जाएंगे, है ना? और हाँ, ये अंताक्षरी वाला गाना भी आप शेयर कर दो सबको, यू नो, आप और हम जैसे बहुत सारे लोग बोर हो रहे हैं, थोड़ा बहुत हंस लेंगे तो ऐसे इतना बड़ा टेंशन थोड़ा सा कम नज़र आएगा, ठीक है ना? बैठे बैठे क्या करे, करना है कुछ काम। सबसे पहले वायरस के सर पे मारो थम। बैठे बैठे क्या करे, करना है कुछ काम। पागल वायरस दुनिया का कर दिया चक्का जाम। वायरस तुझको वायरल होने को किसने कहा था, तेरे